ये अचानक भारी बारिश ये स्थिति पूरे देश को प्रभावित कर रही है। उत्तरी और पूर्वी भारत में बारिश से राहत मिली तो अभी मैदानी इलाकों में राहत वाली बारिश का इंतजार हो रहा है। शिमला से विकास शर्मा के साथ ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज़ टुडे। मौसम सुहावना हुआ है, लेकिन कई इलाकों में बारिश हुई चुनौतियां भी लेकर आई है। लेकिन साथ ही खबर है कि इन इलाकों में हमारे जवान भी बूथ बनकर पहुंच रहे हैं। जम्मू कश्मीर के राजौरी जिले में अचानक से आई बारिश के बीच भारतीय सेना ने तुरंत राहत और बचाव अभियान चलाया और 11 नागरिकों की जान बचाई। दरअसल तेज बारिश की वजह से उफनते हुए नाले में लोग फंस गए थे। उसके बाद सेना की टीम बिना देर किए यहाँ पर पहुंची, रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू किया गया। देखिए किस तरह से यहाँ पर लोगों को रेस्क्यू किया गया है। 11 नागरिकों की जान बचाई है और सेना की टीम बिना देर के मौके पर पहुंच गई। इसीलिए समय रहते हुए 11 नागरिकों को आज बचा लिया गया। कठिन परिस्थिति और तेज बहाव के बावजूद जवान ने राहत अभियान चलाया, सभी फंसे हुए लोगों को सुरक्षित बाहर निकाल लिया। वहीं बचाए गए लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचा दिया गया है। और चलिए अब बात कर लेते हैं आस्था उत्सव की। दरअसल पूरी में रथ यात्रा उत्सव का 5वां दिन है और इस उत्सव के तहत आज यहाँ पर मीरा पंचमी की सदियों पुरानी परंपरा निभाई जाएगी। आपको बता दें, इसमें मां लक्ष्मी श्री मंदिर से पालकी में सवार होकर गुंडीचा मंदिर आएंगी और भगवान जगन्नाथ से अपनी नाराजगी जाहिर करेंगे। भगवान जगन्नाथ अपने बड़े भाई बलभद्र बहन सुभद्रा के साथ मौसी के घर गुंडीचा मंदिर में विराजमान। ये जल सैलाब वहीं उमड़ा है। जगत के नाथ इन दिनों नहीं बधाई रहे, आनंद मंदिर में विराजे हैं। लोग अनुष्ठान हो रहे हैं, नए नए भोग लग रहे हैं। आसमान भी मानो महाप्रभु के आगमन से खुश है, झूम कर बरस रहा है और भक्त उनके लिए तो मानो भगवान स्वयं उनके घर आतिथ्य स्वीकारने आए, तो सब मंदिर की ओर चल पड़े। उनकी एक झलक पाए, उनका आशीर्वाद लें। मौसम से भी शिकायत नहीं है, रेनकोट और छाता निकालना है। सड़कों पर दूर दूर तक भक्तों की लंबी पंक्ति पर बाहर शहर के चौक चौराहों तक चाक चौबंद व्यवस्था की गई है। गुंडीचा टेम्पल में हमारा जो अरेंजमेंट है और संतुलन मैनेजमेंट का डिसिप्लिन उनसे काफ़ी अरेंजमेंट किया हुआ है। इनसे टेम्पल हमने 8 सेक्टर में डिवाइजन किया हुआ है टेम्पल के अंदर, जिसमें कि 3 कमांडेंट रैंक ऑफिसर सिर्फ पूरे एक्टिविटी कर रहे हैं। फर्स्ट सेकंड से उनके फ्लाइट से होता है एंड उसमें हमारा डेवलपमेंट टेम्पल का सेक्टर वाइज लोगों को बेसिकली डिसिप्लिन सुपरली एंड टू प्रिवेंट द रिवर्स फ्लोइंग और प्रिवेंट जंपिंग फ्रॉम द बैरिकेड सबसे हेल्प कर रहे हैं। भगवान जगन्नाथ के 7 दिनों के प्रवास में कई तरह के अनुष्ठान किए जाते हैं। इस दौरान यह मंदिर परिसर पितरों का पिंडदान और ब्राह्मण भोजन करवाने का भी विशेष महत्व है। जगन्नाथ महाप्रभु जब यहाँ पे सिंहासन में विराजमान करते हैं गुंडीचा गाड़ी में, तब यहाँ एक ब्राह्मण को एक व्यक्ति को अगर भोजन करवा के खिला दिए तो वहाँ पे एक हजार व्यक्ति को आयोजन होता है। यहाँ पर